ये नुशहरा का इलाका है गुजरांवाला में, उधर हमारे बुजुर्ग थे मौलाना इसहाक गोड़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह, बड़ी तोड़ी बोलती थी उनकी। बुजुर्ग फरमाते हैं हमारे चैनल कारी याकूब फैसला बंदी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन पर क्लिक करें, जज़ाकअल्लाह। तो उनके मरकज में मौलाना इदरीस उनके बेटे हैं, इदरीस गोड़वी साहब, इदरीस साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, उन्होंने आगे मस्जिद बनाई, अपना मरकज भी कायम है, अपने बच्चों को भी मस्जिदें बना दी। जरा कह दे सुभान अल्लाह। एक बंदा मिल आनर है, फैक्ट्री है उसकी, वो कोशिश करेगा अपने बच्चे को फैक्ट्री लगा के दे। तो मेरे उस्ताद जी याद आए, हजरत हाफिज यहिया अजीज मीर मुहम्मदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, लोग जब कहते ने ना कि मुल्ला दी दौड़ मस्जिद तक, तो मैं बड़ा चंगा लगते ने के साडी गवाही देने ने कि मस्जिद वाले ने इंशाल्लाह कह दियो सुभान अल्लाह। ते जिहड़ा मस्जिद वाला हुंदा ना, नबी पाक ने फरमाया जिहड़ा मस्जिद च आवे जावे जदे ईमान दी गवाही दे दियो, फिर कह दियो सुभान अल्लाह। पिछले रमजान की बात है, गालबन 26वीं शब सी, ते प्रोग्राम उन्हें जलसा रखा, मैं भी गया, तो हाफिज इदरीस साहब का बेटा फरमान लगे जो मेरे छोटे भाई ने बात की के अब मेरा नाम जिन्हें लिया उन्हें बार कैफ, कोई लोग ज्यादा भी लंबे मुकाब लाते हैं लेकिन मैं इस चीज का कायल नहीं, तो बार कैफ उनके नाम लिया के आते हैं और कुरान और सुन्नत बयान फरमाते हैं। मैं आके बैठा, मैं कहा यार गल सुनो, कदी इंज होया इस स्टेज तो कुरान और सुन्नत बगैर गल बयान नहीं होवे, कहने लगे जी नहीं। मैं कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अला जालिक, अल्हम्दुलिल्लाह इस स्टेज तो सिर्फ और सिर्फ कुरान और सुन्नत ही बयान होता है और होता रहेगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह राजी, इंशाअल्लाह। तवज्जो फरमाना, सलाम दोबारा फिर पेश खिदमत है, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह व कफा وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا माशाल्लाह, दिल ठर गया, जी ठर गया, एक मर्तबा फिर कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद फऊजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني جنی دیر تو خلاصہ سن رہے اس لفظ کی سمجھ آئی گی ہوگی فاتبعوني
صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعدي ابتدائی کلمات میں سے اشعار نئے ہیں، انداز بھی تھوڑا سا نیا ہے، گو ماشاءاللہ میرے فضیلت الشیخ حضرت العلامہ والد گرامی حضرت مولانا قاری محمد یعقوب صاحب فیصل آبادی دامت برکاتہ العالیہ حفظہ اللہ تعالیٰ تشریف لائے، تو میرا خیال ہے بس تھوڑا ٹائم اگر اجازت ہو گئے تھے بابیاں کولوں منگنا نہیں، اونج کو روپیہ پیسہ مانگ سکتے ہو لیکن اصل معنی اندر جدوں منگنا ہے تے رب کولوں منگنا ہے تے بابیاں نوں منگنا ضروری ہے اکبر کبیرہ ماشاءاللہ صدقے جاواں کیا بات ہے ایتھے مینوں وڈے استاد جی وی یاد آ گئے حضرت قاری حفیظ صاحب خطیب ایشیا انہاں نوں جے کہہ رہے تھے بابا بزرگ میں قاری یوسف صاحب دا قران پاک پڑھیا بزید دے اندر اب بزیدہ نال ہی چوچک بزیدہ دے نال اوکاڑے دے نال تے میں بیان پیرا پیا تے قاری صاحب اس نوں تشریف لے آئے تے میں کہا میری جماعت کے عظیم بزرگ کہندے اوئے بابا ہوئے گا تیرا پیو بابا دادا بابا میں کہا جی دادا جی لگدے ہیں تسی بھی بابے ہی پر میں پھر میں کہا نہیں میری جماعت کے میں کہا فاصلے لو جوان میں کہندا تو ٹڑدا نہیں ہے میں کہا جی ہن تسی کسے پاسے بیٹھ گئے ماشاءاللہ اللہ پاک انہاں بزرگاں نوں صحت والیاں لمبیاں زندگیاں عطا فرمائے اور ان بور دے درختاں دا ساڈے سرا تے سایہ تا دیر قائم فرمائی رکھے سننا ذرا خود میرے نبی نے خود میرے نبی نے بات یہ بتا دی لا نبی آبادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی میرے بعد کوئی نبی نہیں لا نبی آبادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی ہر زمانہ سن لے ہر زمانہ سن لے یہ نوائے حادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی لمحہ لمحہ ان کا تاک میں ہوا کے جگمگانے والا لمحہ لمحہ ان کا تاک میں ہوا کے جگمگانے والا آخری شریعت کوئی آنے والی اور نہ کوئی لانے والا لہجہ خدا میں لہجہ خدا میں لا نبی آبادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی سارے مل کے بولے لا نبی آبادی لا نبی آبادی لا نبی آبادی بات کرتے ہیں آپ بچہ بچہ کہے گا لا نبی آبادی بات کرتے ہیں یہ ہے آئے روز چھیڑ چھاڑ آئے روز چھیڑ چھاڑ بچہ بچہ کٹ جائے گا مر جائے گا کہتا ہوا لا نبی آبادی لا نبی آبادی انشاءاللہ بولیں انشاءاللہ حمد و ثنا اللہ جل شانہ جل جلالہ دی ذات اقدس واسطے
दुरूद और सलाम इमाम अल अंबिया खातिम अल अंबिया जनाब मुहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व असहाबिहि व सहबिहि व सल्लम की जात के विश्वास में। मेरे अजीज प्यारे प्यारे भाइयों, साथियों, दीवाकार बुजुर्गों, मुअज्जज काबिल सदस्य दीवाकार उलमाए किराम, इज्जत के नाल बुजुर्गाने इजाम और मेरे नाथ खान हजरात, कुर्रा किराम, मेरे फजीलत शेख कारी महमूद अहमद सैयद साहब भी तशरीफ फरमा, साडे बाबा जी शफी साहब भी तशरीफ फरमा, माशाल्लाह क्या बात है, राणा अब्दुल जब्बार साहब भी, राणा खालिद साहब भी, मैं केदा केदा नाम लवां जिथे जिथे तक लैंड जी मेरी अखड़ भाई मुहीउद्दीन तशरीफ जाई मस्जिद माशाल्लाह, बड़ी बड़ी ड्यूट मोहतरम जावेद मियां जावेद साहब तशरीफ फरमा, जिन्हां जिन्हां दे मैनूं नाम आंदे, मेरे प्यारे भाई हबीबुर रहमान साहब, साजिद साहब तशरीफ फरमा, अब्दुल वहीद खान साहब तशरीफ फरमा, अल्लाह पाक सबना दा बैठना सबना दी मोहब्बत अपनी बारगाह अंदर मकबूल और मंजूर फरमाए। मेरे मोहतरम प्यारे मुअज्जज सामईन किराम, अल्लाह अकबर कबीरा, खत्म नबूवत मैं एक से बयान करांगा, शायद कुछ साथियों को पता चल गया होगा, चंद मिनटों के अंदर चंद जुमलों के अंदर अल्लाह नाल मोहब्बत करने है ना जी, क्योंकि यकीन जानो रहा नहीं जाता, आए रोज नवे तो नवा फितना, नवे तो नवा फितना, पिछला फितना दुबीदा नहीं तो नवा फितना आगे खड़ा होया होता, नवा शुरू होया होता, पिछले फितने के बारे चले गल चलती होती तो नवा फितना खड़ा होया होता, इन्होंने समझा कि वारस ने कोई गल नहीं, मुसीबत आने की कड़ी गल है, वो एक बदबख्त जिहा है, मैं कुछ कहता तो नहीं, अल्लाह की बनाई मखलूक है, वो आए रोज कहता कि नहीं मदारस तो जहालत की फैक्ट्री है, ये तो मदारस तो जहालत पैदा करते हैं, कोई गल नहीं, तेन समझ ही नहीं है, तेन पता ही नहीं, जरा तू इलम नहीं फिरना है ना, ये भी साढ़े मौलवियों का सिखाया है, हाँ जी ये बहस कर लो, मौलवियों का सिखाया इलम है की गल, पिछले कुछ 200 साल भी तंग हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, बाहर क्या अल्लाहु अकबर, नबी अलैहि सलाम की मोहब्बत के बारे में तवज्जो फरमाना, चंद चंद एक नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाते रसूल मकबूल का भी ज़ौक पैदा करो, जब भी कोई नात शरीफ पढ़े हमद के दी होती है ते नात के दी होर किसी दी नात नहीं हो सकती, कहंदे ने बड़े भरा असि ते कहने को ओ जे कलमे भी किसी वास्ते नहीं बोले जा सके, अल्लाहु अकबर कबीरा, एक नाते रसूल मकबूल अंदर बड़े खूबसूरत अंदाज दे नाल साहिब दिल ने नक्शा खिचया है, एंदा किसी गम गुसार की मेहनत, किसी गम गुसार की मेहनत का ये खूब मैंने सिला दिया के जो मेरे गम में घुला किया उसे मैंने दिल से फुला दिया, किसी गम गुसार की मेहनतों मुश्किल है तो है सकील है भारी है उतों ना लंघ जावे के जो मेरे गम में भुला दिया वो जो घुल गया मेरे तेरे वास्ते उम्मतिया ओ नबी, असि खूब मेहनतां दा सिला दित्ता, तवज्जो फरमाना, पूरी नाबी सिर्फ तीन जुमले पेश करांगा, अल्लाह अकबर कबीरा, कहंदे किसी गम गुसार की मेहनतों का ये खूब मैंने सिला जो मेरे गम में घुला किया उसे मैंने दिल से भुला दिया, किसी गम गुसार की मेहनतों मैं तेरे दुश्मनों ने तेरे चमन
कभी मैं ना मिल सकी। बड़ा नाम लेने हैं तेरे हुस्न खुल्क की रमक मेरी जिंदगी में ना मिल सकी। मैं इसी में खुश हूँ के मैं इसी में खुश हूँ के शहर के दरबार को तो सजा दिया किसी गम गुसार की मेहनतों। तेरे ससुर बदर के बाप के मैं बरक उलट के गुजर गया। मेरी तेरी जिंदगी बयान बयान दी है शायर ने। तेरे ससुर बदर के बाप के मैं बरक उलट के गुजर गया। मुझे सिर्फ तेरी हिकायतों मुझे सिर्फ तेरी हिकायतों की रिवायतों ने मजा दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। यकीन जानो रोंगटे खड़ी कर दे लड़ी ये नाते रसूल मकबूल लिखी जिसने भी लिखी अल्लाह उदे ते करोड़ों रहमतां फरमाए। सब बोलो सल्लल्लाहु कुरान पाक दी आयतां दी तफसीर ते मेरा सलाम। अल्लाह अकबर कबीरा। मैं अल्लाह दा कुरान पढ़िया अल्लाह करीम ने अपने पाक कलाम अंदर इरशाद फरमाया फरमाया जी मा कान मुहम्मद अदा अहद मिन रिजालिकुम वला وخاتم النبيين। अल्लाह फरमाया नहीं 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 मुहम्मद रसूल अल्लाह तुहाडे विचों किसे दे बाप नहीं ने ना तुहाडे मर्दां चों किसे दे बाप नहीं ने ओते अल्लाह दे रसूल ने नाल खातम नबीन ने ना खत्मे नबुवत दी मोहर लग गई। अल्लाह ने कुरान अंदर फैसला फरमा छड़िया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरे आका दा भी फरमान आ गया ला नबी बादी मेरे बाद कोई नबी नहीं है ना कोई नबी नहीं है। एक रिवायत अंदर आंदा एक रिवायत अंदर आंदा अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर को मेरे बाद नबी होंदा तो मेरा बेटा इब्राहिम नबी होंदा लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं। एक दूसरी रिवायत अंदर आंदा है ना फरमाया अगर मेरे बाद कोई नबी होंदा तो उमर नु नबी होना चाहिदा सी ना लेकिन ला नबी आबादी उमर दी शान बोलो आला उमर दी शान रजी अल्लाह तआला आला बाला लेकिन नबी आमिना बिलाल ने अल्लाह अकबर जिन्या मर्जी खसलता पाइया जान नीचे मशवरा करते ने जमीन ते मवाफकात ते उमर 18 कुरान पाक अंदर बयान होया 18 जगह ते हजरत उमर ने मशवरा दित्ता अल्लाह ने उस पर अरशद जिब्रील का लिख दिया। हाँ, हाँ, मैं फिर क्यों ना कहा के आया उमर ते मुक गई उमर कुफर दी। मेरे नबी ने फरमाया उमर जब तू आना ना ते मैं देखया तेनु देख के मेरे नबी मुस्कुराए नाल फरमाया उमर शैतान तेनु देख के भज जांदा है। ओदो ही भजदा सी कि आज भी कईयां दीयां तुड़कियां लगदियां ने दसे जरा अब बाबे उमर चो वरते नहीं करी सा फरमा रहे ने कि बाबे उमर है ना मदीना पाक अंदर उधरों वरते ही नहीं दाखिल ही नहीं होंगे। अल्लाहू अकबर ते आज भी मैं कल परसों देख सुन नवा फेसबुक ते चलिया मैं देखया एक बाबा जा उठ के भज पंदा हजरत उमर दे नाम तो पहले ही अल्लाहू अकबर कबीरा। मैं कहा हां अल्लाहू अकबर अल्लाह अल्लाह आया उमर ते मुक गई उमर कुफर दी ते कीती शिर्क दी उमर तबाही ओ जिन्ने उमर च उमर नु नहीं मनिया एवें पिट दे उमर गबाई रज़ी अल्लाह तआला अल्लाह के नबी ने फरमाया फरमाया है मेरे प्यारे उमर अगर तू मेरे बाद नबी होता तो तेनु नबी होना चाहिए सी लेकिन ला नबी आ
बागदी मेरे बाद कोई नबी नहीं है ना। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह सुन दिया जाना। अल्लाह ने कुरान चो पता चलिया के खातमुल अंबिया मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। मैं अर्ज कर रहा हूं मुसलमान मोमिन जरा तवज्जो कर जरा। मैं तेरे दो तीन बातों के अंदर झुझेड़ना चाहना जरा। अल्लाह अल्लाह तेरे ईमान को गरमाना चाहना। अल्लाह का कुरान बोलिया फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह। फरमाया ऐ मेरे नबी जी फरमा दीजिए कह दीजिए। कुरान पाक चोर भी जगह थे आज किनिया को जगह थे बेशुमार जगह से कोल लाया ये तो कोल साबित नहीं ना होंगे। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह कुल फरमा दीजिए मेरे पाक पैगंबर कह दीजिए मेरे पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे वालिद मोहतरम फरमाते होंगे ना कह दीजिए मेरे लाड़े चहेते पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। करोड़ों बार दुरूद व सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह जी की फरमा की इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह। अगर तुसी चाहते हो कि अल्लाह तुहाडे नाल मोहब्बत करे अगर मोमिनीन चाहते ने अल्लाह तुहाडे नाल मोहब्बत करे मोहब्बत करे फिर की करना है फिर काम केड़ा करना है। फत्तबिउनी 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 फिर मेरी इत्तिबा करनी है मेरी पैरवी करनी है ना। अल्लाहु अकबर इत्तिबा किस चीज़ का नाम है जिते अल्लाह के रसूल की बात आ जाए उतने कोई चिट्टा भी बड़ा हो जितनी भी बड़ी पगड़ी वाला जितने बड़े कुलत जितने बड़े जुब्बे वाला होए ओदी बात नु पीछे कर दिता जाएगा। आमिना के लाल दी गल नु मनिया जाएगा। ए है फत्ता बिउनी मेरी इत्तिबा करनी है ना। इत्तिबा केड़ी चीज का नाम है ना। रमजान आया है ना रमजान उंज गुजारना है लोगो जिवें मैं गुजारिया जिवें मेरे सहाबा ने गुजारिया। रमजान रोजे उवें रखने ने जिवें मैं रखदा रिया। अफ्तारियां उवें करनियां ने जिवें मैं करदा रिया। नमाज उवें पढ़नी है जिवें मैं पढ़दा रिया। नमाज ते मुहम्मदी होया करदी है नमाज का नाम ही मुहम्मदी नमाज होया करता है और कोई नाम भी बर्दाश्त नहीं हो सकता। नमाज ओवे पढ़नी जिन्हें मैं पढ़ता रहा। जिक्र ओवे करना जिन्हें मैं करता रहा। हज ओवे करनी है जिन्हें मैं तुहानू करके दिखाया। उमरा ओवे करना है जिन्हें मैं करके दिखाया। मेरे नबी अलैहिस्सलाम दी तबा सब रोज अंदर उठदियां बैठदियां जागदियां सोंदियां हर कम के अंदर जिन्हें मेरे नबी ने सारी जिंदगी अमर बिल मारूफ नहीं आने मुन करता कम किया। मेरे नबी नेकियां दी दावत देंदे रहे बरवा बुराइयां तो मना फरमांदे रहे। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। हर कम दे अंदर इत्तिबाए रसूल कैसा अल्लाह इत्तिबाए मोहम्मद पैरवी अल्लाह दे नबी दी। मेरे उस्ताद जी याद है जब उस्ताद मेरे हजरत फरमांदे होंदे ने शेख फरमांदे ने जे दा कलमा पढ़ी दाए ओदी गल मन्नी दिए जे दा कलमा पढ़ी दाए ओदे आखे लगी दाए जे दा कलमा पढ़ी दाए ओदे पीछे चली दाए। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। फत्तबिउनी तुसी मेरी पैरवी करो युहिब्बुकुम पैरवी मेरी करोगे अल्लाह तुहाडे नाल आप प्यार पा लैणगे अल्लाह तुहाडे नाल आप मोहब्बत फरमा लैणगे।
चाहती हो ना अल्लाह दा कुर्ब अल्लाह दी मोहब्बत मिल जाए अल्लाह तुहाडे नाल आपे मोहब्बत करनगे कम तुसी केड़ा करना है मेरी पैरवी वाला करना है अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह दी मोहब्बत की है ना अल्लाह दी मोहब्बत मुसलमान जड़ा है ना एक मुसलमान कलमा पढ़ने वाला जब पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमा पढ़ता है यानी कलमे दे नाल इकरारी मुसलमान हो गया इकरार कर छड़िया जाहिरी मुसलमान हो गया अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु उन्हें गवाही दी है ना लेकिन जाहिरी मुसलमान ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਮਿਰਜ਼ਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਇਹ ਮਸਰੂਰ ਕਮੀਨਾ ਇਹ ਅਖਬਸੁਲ ਖਬਾਇਸ ਦੀ ਨਸਲ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਜਦੋਂ ਬੈਤ ਕੀਤੀ ਦੀ ਬੈਤ ਕਰਦਾ ਨਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਆਮ ਪਈ ਹੋਈ ਬਾਤ ਇਹ ਜਦੋਂ ਬੈਤ ਕਰਦਾ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਕਲਮਾ ਪੜਦਾ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਲਾ ਕਲਮਾ ਮੈਂ ਆਪ ਅੱਜ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਤਰੀਕ ਹੁੰਦਾ ਕਲਮਾ ਕਿਹੜਾ ਪੜਦਾ ਅਸ਼ਹਦੁ ਅੱਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਲਾ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਸੀਹ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਤੇ वो जो आने थे वो महदी मसीह मौद वो आ गए हैं वो थे मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी मैं तो कहना लईन बदबخت बेईमान हैं डायरिया दी मर्ज़ी दे नाल हैजे दी मर्ज़ी दे नाल जेड़ा मुबाला कीता मेरे शेख सनाउल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह दे नाल उस मुबाले दी पदाश अंदर मरिया लैटरीन दे अंदर बदबخت इत्थे दी हलाकत हुई उत्थे मुर्दार होया लईन अल्लाहु अकबर अल्लाह मैं अर्ज कर रिया के जाहिरी इस्लाम में ना हुन जाहिरी इस्लाम दे बंदे ने कलमा पढ़ लिया है इकरार कर लिया है ना हुन के कैटेगरी आ गई है ना दूजी बात है ना अल्लाह जगह जगह से कुरान अंदर फरमाया या अय्युहल्लजीना आमनू या अय्युहल्लजीना आमनू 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 कह करके अल्लाह करीम ने मुखातिब फरमाया है समझे बात कलमा पढ़न का जाहिरी मुस्लिम ते ईमान वाले के ईमान वाले होने जड़े अल्लाह नाल हकीकी मोहब्बत करते ने अल्लाह की जात अंदर किसे नु शरीक नहीं करदे ओदीया सिफतां दे अंदर किसे नु शरीक नहीं करदे अल्लाह दी जात है ना अल्लाह कल्ला है अल्लाहु अहद है अल्लाहु समद है लम यलिद वलम यूलद वलम यकुलहु कुफुवन अहद मेरा अल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह दी जात है जिवे अल्लाह दी जात वहदहु ला शरीक है ओवे अल्लाह दी सिफतां भी वहदहु ला शरीक ने ओवे सोने कमाल सिफात अंदर ओ हाजत रवाए ओ मुश्किल कुशाए ओ करनिया वाला ओ दुखदियां तारने वाला दर्दियां दबाने वाला आलम अल गैब मुख्तार ए कुल अल्लाहु अकबर और भी अल्लाह सुने दिया सिफतां ए अल्लाह नाल मोहब्बत है हुन जेड़ा मोमिन बंदा अल्लाह नाल मोहब्बत करदा है ओदियां सिफतां दे अंदर ओदी जात अंदर ओदियां सिफात अंदर किसे नु शरीक नहीं ठहरांदा ए है हकीकी प्यार मेरे नबी नाल हकीकी प्यार बयान हो चुकिया है कि अल्लाह दे नबी नाल प्यार जब मोहब्बत मोमिन दी मोहब्बत होएगी ना मोमिन सही अल्लाह दे नबी नाल प्यार करने वाला होएगा फिर ओदी जुबान ते आएगा ला नबी आबादी मोमिन होवे कदे भी खातम नबी लखन लगिया कहन लगिया एदी जबान हिचकिचाएगी डगमगाएगी नहीं हो सकता अगर मोहब्बत नहीं है अगर ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज की तालीम है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तालीम है ना अगर इन्हें यहूदियां ते कादियानियां ते गंदे लोगों ने तरबियत की थी है फिर बंदा खातम नबीन जबान जो अता ही नहीं होएगा ते फिर फटाई वाली मुस्कुराहट भी होएगी बेगैरती वाला हंसना नहीं होएगा ऐ लफ्ज में सही इस्तेमाल कीते बेगैरती वाला हंसना नहीं होएगा की पैगाम दिता जा रहा है के केड़ी गल है ए केड़ी बात है नित नए रोज नित रोज आए दिन नवे नवे फितने उठते ने ना कदी आखिया जांदा कलीयती कमीशन दे अंदर शामिल कर लेता गया है कदी आखिया जांदा के साडे सब 6-7 बंदे होए जिन्ना ने सानू फोर्स कीता असी ता करके इंजन होया कदी केड़ी बात कदी केड़ी बात मैं ना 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 ना
ਮਾਂ ਇਹ ਫਕੀਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਵੇਚੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰੀਅਤ ਪੜ੍ਹਨੇ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਮਦਰਸ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਅਸੀਂ ਮਸਾਜਿਦ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਅਸੀਂ ਉਲਮਾ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਅਸੀਂ ਤਲਬਾ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਅਸੀਂ ਖੁਤਬਾ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਅਸੀਂ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ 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 ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ जिंदाबाद अल्लाह जिंदाबाद अल्लाह छलनी कर दिता जाए लेकिन अल्लाह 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 किधरे में हजरत अबू बकर नु वेखा इना दी गर्दन मुबारक दे अंदर साफा डाल करके वला के दे करके बेहोश कर दिता जावे हजरत अबू बकर अखन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह किधरे में हजरत उमर नु वेखा किधरे में हजरत उस्मान नु वेखा किधरे में हजरत अली जिल्ला अल्लाह वजहु नु वेखा किधरे में प्यारे हसन हुसैन नु वेखा किधरे में अशरफ बशरा नु वेखा किधरे में साबितून अलवलून नु वेखा किधरे में बदर वालिया नु वेखा किधरे में उहद वालिया नु वेखा किधरे में खंदक वालिया नु वेखा सास मेरे नबी दी मोहब्बत अंदर दीवाने ते परवाने अल्लाह अकबर अल्लाह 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 अकबर मेरे नबी दुनिया फानी तो कूच फरमा गए ने ना तशरीफ ले गए हुजूर दा विसाल मुबारक हो गया एवे मुसलमान कसाब कहंदा मैं नबीया ना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला दी खैरत ते गवारा ना कीता अकलीयत दी कमीशन दी बात करना उना नु शामिल कर लेना चाहिदा सी ना बहुत सारे इधरों गए सन बात करते हैं ये लोग उनको भी शामिल करना चाहिए था लेकिन नहीं हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला तलवार नियाम से बाहर निकालते हैं इतनी देर तक वापस नियाम में नहीं जाती जितनी देर तक इस कज़्ज़ाब का संस्तन से जुदा नहीं कर दिया जाता वो कैसी बात करते हो हमें पढ़ाते हो हमें सिखाते हो नित नए रोज नए नए फितने लेके आते हो हमें पता है कुलीदी हो तो मैं बराजमान ओ यार जिंदगी की कोई अहमियत नहीं कोई हकीकत ही नहीं जिंदगी की एक पानी दा बुलबुल है ना ओदी भी कोई हकीकत है वो भी को दो दोज देर ठहरदा है वो मेरी तेरी ते इंसान इन्नी भी हकीकत नहीं जेड़ी मौत अल्लाह दे नबी दी मोहब्बत अंदर आए ओदा तो बड़ी चंगी च मौत हो सकदी अल्लाह अकबर अल्लाह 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 नहीं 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 तेरी फक्की नहीं वेचण दिकेगी तेरी फक्की ते नहीं वेचण देंगे ए जड़े फितने ने इंशाल्लाह इना दी सुरीसुबी ता कयामत जारी रहेगी अल्लाह अकबर अल्लाह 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 अकबर फिर मैं आखिर ते गल इंज मुकांदा जावा के हर दौर में हर हाल में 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 इजहार करेंगे हम खत्मे नबूवत का ही प्रचार करेंगे हर दौर में हर हाल में हर दौर में हर हाल में हर दौर में हर हाल में इजहार करेंगे हम खत्मे नबूवत का ही प्रचार करेंगे मिर्ज़ा तो फकत हिर सहवस का ग मुसाफिर जे किसी नु नहीं ना समझ आई मेरे शहीद मिल्लत अल्लामा एहसान इलाही ज़ही रहमतुल्लाह अलैह की किताब अल कादियानिया अल कादियानिया इन राफजिया इन बदबख्तां दे कादियानियां दे ताक बंदर जड़ी लिखी पढ़ के वेखे फिर पता चलेगा कि हकीम नूरदीन नाल दी की लैक्स लैक्स मिलदे दी उंदे कोल केड़ियां दवाइयां ते गोलियां लैंदा नहीं है फिर पता चलेगा फिर मिर्ज़े दी शक्ल दे बारे अंदर भी पता चलेगा कल्ले कल्ले करतूत अल्लामा एहसान इलाही ज़ही रहमतुल्लाह अलैह अपने कोलों नहीं लिखे ओदे हवारियां दे ओदे लिखिया होया दी किताब लिखी है अपने कोलों कोई किताब नहीं लिखी अल्लाहु अकबर मिर्ज़ा तो फकत हिरसो मिर्ज़ा तो फकत हिरसो हवस का है मुसाफिर ईंदन जहन्नम का वो मर्दूद है काफिर ईंदन जहन्नम का वो मर्दूद वो काफिर मिर्ज़े का हर एक दौर में इनकार कर
मेरे से कहर तौर में इनकार करेंगे, हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे। हर दौर में हर हाल में, हर दौर में हर हाल में इजहार करेंगे, हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे। यूं खत्म नबूवत का, यूं खत्म नबूवत, यूं खत्म नबूवत, यूं खत्म नबूवत को भी मनवाया है हमने। कानून असेंबली से भी मनवाया है हमने। मेरी जमात अजीम सुखैल मौलाना इब्राहिम कमीरपुरी रहमतुल्लाह अलैह जेड़े इल्मी तरीके इल्मी हवाले दे नाल शिकस्त फाश देने वाले मौलाना मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह इन्हां सारे लोगों दी मिलता अल्लाहु अकबर। यूं खत्म नबूवत को भी मनवाया है हमने, कानून असेंबली से भी मनवाया है हमने। आखो अपने आप को मुसलमान तुहाडी सरकोबी करिए तुहाडा लईए तुहाडा राह दिखी इंशाल्लाह कह के ते दिखाओ जरा अल्लाहू अकबर। यूं खत्म नबूवत को भी मनवाया है हमने, कानून असेंबली से भी मनवाया है हमने। तकदीस-ए-रिसालत शाह-ए-अहरार करेंगे, हम खत्म नबूवत का ही प्रचार करेंगे।